बीते लम्हों का हम हिसाब करें, अपने ख्वाबों का इंतखाब करें, हसरतें रह गईं अधूरी जो पूरे इस साल हम जनाब करें। इसमें शक नहीं दोस्तों कि यह साल चुनौतियों से भरा रहा। दिसंबर 2020 की शाम हमसे विदा ले रही है और 2021 का नया सूरज द्वार पर दस्तक दे रहा है। ऐसे में हमारी आशाएं, हमारे सपने फिर से करवटें ले रहे हैं और मन नई संकल्पनाएं गढ़ रहा है। कैसा रहा हमारा पिछला वर्ष, इसका आकलन करते हुए आह्वान करते हैं नए वर्ष के पहले सूरज का। फासलों के दरमियान की इस कड़ी में हमने आमंत्रित किया है देश विदेश के बेहद लोकप्रिय कवियों को, जिन्हें सुनने के लिए रात भर का कवि सम्मेलन भी छोटा पड़ जाया करता है। जिन कवियों ने भावों की गहराई को शिद्दत से व्यक्त किया और मंच को ऊंचाई दी, उनमें से हमारे साथ हैं गाजियाबाद से डॉक्टर कुंवर बेचैन। नमस्कार। गाजियाबाद से ही डॉक्टर रमा सिंह। नमस्कार करती हूँ सबको। तिनसुकिया असम से निशा नंदनीय भारतीय। नमस्कार। दिल्ली से मनु। नमस्कार। और मैं अलका सिन्हा आप सभी का स्वागत करती हूँ। शुरुआत करते हैं मनु जी के खूबसूरत शुभकामना गीत से, जो आने वाले वर्ष को आशाओं के सुंदर रंगों से सजा देते हैं। नए वर्ष का स्वागत और इस शुभ अवसर पर मेरी दुआएं एक मुक्तक के रूप में पेश है। सूरज की पहली किरणें ही ले आए ऐसा उत्कर्ष, उम्र भर हो यादगार यह आने वाला स्वर्णिम वर्ष, आने वाला स्वर्णिम वर्ष। मन भावों में गंगा जल हो, मन भावों में गंगा जल हो, प्राणों में हो चंदन वन, हर पल हो अभिषेक तुम्हारा, हर पथ पर हो अभिनंदन, हर पथ पर हो अभिनंदन। नए वर्ष के अवसर पर प्रस्तुत है गीत। दूर कहीं कोयलिया गाने लगी है, दूर कहीं कोयलिया गाने लगी है, दूर कहीं कोयलिया गाने लगी है, याद तेरी अब मुझे सताने लगी है, याद तेरी अब मुझे सताने लगी है। बंध गया है मेरा मन अब एक डोर से, बंध गया है मेरा मन अब एक डोर से, मन दर्पण में जब से तू आने लगी है, दूर कहीं कोयलिया गाने लगी है। मेरी तस्वीर को तू छूती होगी, मेरी तस्वीर को तू छूती होगी, मेरे तन से ये खुशबू जो आने लगी है, दूर कहीं कोयलिया गाने लगी है। तूने गाए हैं जो गीत मेरे लिए, तूने गाए हैं जो गीत मेरे लिए, हवा आके वो मुझको सुनाने लगी है, दूर कहीं कोयलिया गाने लगी है। मेरी वंशी भी अब हो चली मन चली, मेरी वंशी भी अब हो चली मन चली, बस तेरे नाम की रट लगाने लगी है, दूर कहीं कोयलिया गाने लगी है। मेरे गीतों के शब्द अब लगे बोलने,
मेरे गीतों के शब्द अब लगे बोलने, जब से सुर पे इन्हें तू सजाने लगी है, दूर कहीं कोयलिया गाने लगी है, याद तेरी अब मुझे सताने लगी है। फूलों पत्तों में तूने ही है रंग भरे, फूलों पत्तों में तूने ही है रंग भरे, मेरे जीवन की बारी आने लगी है, दूर कहीं कोयलिया गाने लगी है। प्यार का ये मुहूर्त न जाए निकल, प्यार का ये मुहूर्त न जाए निकल, आजा अब रात काफी गहराने लगी है, दूर कहीं कोयलिया गाने लगी है, दूर कहीं कोयलिया गाने लगी है, याद तेरी अब मुझे सताने लगी है, याद तेरी अब मुझे सताने लगी है। क्या खूब कहा है मनु जी। हम कामना करते हैं कि नया वर्ष सबके लिए खुशहाली और सुंदर स्वास्थ्य लेकर आए, परिवार में समाज में सुख सौहार्द लेकर आए। ऐसी ही कामनाओं को अभिव्यक्त करता एक शब्द दीप मेरा भी प्रस्तुत है। शीर्षक है नए वर्ष के स्वागत में। डिस्को की थिरकती बत्तियों के बीच देर रात तक जश्न मना जाम टकराए और डूब गया वर्ष का आखिरी सूरज। ग्रीनविच रेखा पर 12 बजने के साथ ही बदल गया कैलेंडर। समूची दुनिया में गूंजने लगा हैप्पी न्यू ईयर का संगीत। मगर इस हल्ले हंगामे से बेखबर दूर गांव में एक औरत रथ जगह में बैठी अखंड दीप जलाए कर रही है कामना, अदृश्य शक्तियों से शहर पढ़ने गई अपनी बेटी की रक्षा के लिए। रोशनी की जंगली चकाचौंध के बीच महसूस कर रही हूं अपने इर्द गिर्द उसकी प्रार्थनाओं का रक्षा कवच। रात का अंधेरा छट रहा है, पौ फट रही है। मैं महसूस कर रही हूं कि नए वर्ष की पहली सुबह आंगन बुहारती वह औरत प्रभाती गा रही है। मेरे करीब आता जा रहा है वह मंगल गान जिसे माएं गा रही हैं नए वर्ष के स्वागत में। तो हम सभी महिलाएं खास करके ये कोशिश करती हैं, ये कामना करती हैं कि हमारे बच्चे जहां भी रहें खुश रहें, सुरक्षित रहें और अपने मंजिल की तरफ अग्रसर रहें। तो साथियों 19-20 का अंतर तो चलता है, मगर 20-20 कुछ ज्यादा ही 20 नहीं पड़ गया? पर हमने भी तो प्रकृति के साथ कुछ ज्यादतियां नहीं की थी क्या? मानना चाहिए, अपनी कमियों को भी मानना चाहिए ताकि उसे दोहराने से बचें और मदर नेचर की भी परवाह करें। हमें इसे भी नजरअंदाज नहीं करना चाहिए कि इस साल हमने दूर रहते हुए भी एक दूसरे के साथ होने का अर्थ समझा। हमें धैर्य और साहस से रहना सिखाया इस साल ने, आपदा को अवसर में बदलने का पाठ पढ़ाया। यह सब कुछ कम है क्या? और देखा जाए तो हर रोज एक नया दिन नई उम्मीद के साथ आता है। कुछ ऐसी ही उम्मीदें लेकर हमारे बीच उपस्थित हैं तिनसुकिया असम से निशा नंदिनी भारतीय। नववर्ष की शुभकामनाएं देते हुए एक कविता प्रस्तुत कर रही हूँ। नववर्ष का नव प्रभात। नव वर्ष का नव प्रभात है, खुशियों के आने की आहट है। नव वर्ष का नव प्रभात है, खुशियों के आने की आहट है। भारतीयों के तन मन में माँ रक्षा की बड़ी चाहत है। नया सवेरा नई उमंग है, नया सवेरा नई उमंग है। जीवन में उज्जवल तरंग है, नई उड़ान की चाहत में पंख फैलाए खड़े विहंग है। नया सवेरा नई उमंग है, जीवन में उज्जवल तरंग है। नई उड़ान की चाहत में पंख फैलाए खड़े विहंग है। नव प्रभात की नव किरण है, नव प्रभात की नव किरण है। भूले बिछड़ों का मिलन है, सूरज चांद सितारे सब में, सूरज चांद सितारे सब में नई ऊर्जा नया प्रसंग है।
वन उपवन में नई महक है, वन उपवन में नई महक है, पक्षियों में नई चहक है, नई कलियों के खिलने में नव उत्साह नव चमक है, नई कलियों के खिलने में नव उत्साह नव चमक है। और अंतिम पंक्तियां हैं, नव कार्यों में नव जोश है, नव कार्यों में नव जोश है, नव युवा में नव होश है, नव कार्यों में नव जोश है, नव युवा में नव होश है, बुद्धि विवेक लेकर साथ में नव भारत का नव कोश है, नव भारत का नव कोश है। बहुत खूब निशा जी, हमारी यही कामना है कि हर पथ पर आपका अभिनंदन हो, सफलता आपके कदम चूमे और सभी दिशाएं आपका यशगान करें। आशा और विश्वास के इस नएपन के साथ आगे बढ़ते हैं और आवाज देते हैं गीत की सशक्त और लोकप्रिय हस्ताक्षर डॉक्टर रमा सिंह को। गाजियाबाद की डॉक्टर रमा सिंह का हर गीत इंसान को जीने का सलीका सिखाता है। आस्था की कवित्री डॉक्टर रमा सिंह ने सजोई हैं सीपियां एहसास की और पिरो लाई हैं हमारे लिए अपने खूबसूरत गीत में। 2020 की विभीषिका से पूरा विश्व गुजर चुका है, पर हम आशावादी हैं, उम्मीदों के साथ जीते हैं। आइए एक ऐसे ही उम्मीद का गीत, एक आशा का गीत आपके सामने रखती हूँ। विगत भूल कर चलो चले हम, खुद को फिर संस्कारित कर ले, नए वर्ष की नई भोर में नए भाव को आओ गढ़ ले। विगत भूल कर चलो चले हम, खुद को फिर संस्कारित कर ले, नए वर्ष की नई भोर में नए भाव को आओ गढ़ ले। विगत भूल कर चलो चले हम। हरी भरी धरती है अपना, नीलांबर भी है अपना, हरी भरी धरती है अपनी, नीलांबर भी है अपना, अपनी बाहों को फैलाकर पूरा कर ले हर सपना, आती जाती हर उलझन को सांसें ही सुलझाती हैं, आती जाती हर उलझन को सांसें ही सुलझाती हैं, कदम कदम पर राह दिखाकर मुस्का कर बतियाती हैं, कदम कदम पर राह दिखाकर मुस्का कर बतियाती हैं, नए भाव की नई ऋचाएं, नए भाव की नई ऋचाएं सोने से मन पर मढ़ ले, नए वर्ष की नई भोर में नए भाव को आओ गढ़ ले। विगत भूल कर चलो चले हम, अपनी आस्थाओं में अपना एक नया सूरज देखें, अंधी पथरीली राहों के कर्मों से बदले लेखें, नहीं रुकेंगे नहीं रुकेंगे आंधी या तूफानों में, नहीं रुकेंगे नहीं रुकेंगे आंधी या तूफानों में, खुशबू वाले फूल उगाएंगे सुदृढ़ चट्टानों में, जगती की सुंदरता देखें, जगती की सुंदरता देखे उसके अंतस को पढ़ ले, नए वर्ष की नई भोर में नए भाव को आओ गढ़ ले। विगत भूल कर चलो चले हम, जीवन नैया के दो तीरे साथ साथ हरदम चलते, जन्म और मृत्यु, जन्म है तो मृत्यु है ही, तो इसी के बीच में हमें जीना है। जीवन नैया के दो तीरे साथ साथ हरदम चलते, कितना अरुणिम नभ हो जाता संध्या के ढलते ढलते, कितना अरुणिम नभ हो जाता संध्या के ढलते ढलते,
आओ कोरे कागज सा फिर से अपना जीवन कर ले। आओ कोरे कागज सा फिर से अपना जीवन कर ले। प्रेम त्याग सद्भाव समर्पण से जीवन आंगन भर ले। प्रेम त्याग सद्भाव समर्पण से जीवन आंगन भर ले। श्रद्धा को रूमाल बनाकर, श्रद्धा को रूमाल बनाकर उस पर फूलों सा कर ले। नए वर्ष की नई भोर में नए भाव को आओ गढ़ ले। विगत भूल कर। अंतिम बंद पढ़ती हूँ। आशा और निराशा के झूलों पर झूली है दुनिया। आशा और निराशा के झूलों पर झूली है दुनिया। जग में अब जीना है कैसे यह भी भूली है दुनिया। कैसे हो कल्याण विश्व का हम ही राह दिखाएं अब। कैसे हो कल्याण विश्व का हम ही राह दिखाएं अब। योग कर्म है मानव हित में विश्व पटल पर गाएं हम। योग कर्म है मानव हित में विश्व पटल पर गाएं हम। नया मुहावरा संयम का, संयम का एक नया मुहावरा सद्भावों का हम गढ़ ले। संयम का एक नया मुहावरा सद्भावों का हम गढ़ ले। नए वर्ष की नई भोर में नए भाव को आओ गढ़ ले। विगत भूल कर चलो चले हम खुद को फिर संस्कारित कर ले। नए वर्ष की नई भोर में नए भाव को आओ गढ़ ले। विगत भूल कर चलो चले हम। संयम और सद्भावना की सीख देता यह गीत आज की गोष्ठी को रचनात्मकता की उस ऊंचाई पर ले आया है जहां व्यक्ति नई संकल्पनाएं गढ़ता है, निराशा के अंधकार को आशा की किरण से परास्त करता है। और यह किरण अब एक ऐसे नवगीतकार, गजलकार, कवि पर आ पहुंची है जिसे सुनने का अनुभव अनूठा रहता है। हम बात कर रहे हैं गाजियाबाद के डॉक्टर कुंवर बेचैन की। स्वभाव में गीत सी कोमलता तो व्यवहार में गजल सा अनुशासन। आइए सुनते हैं देश विदेश के मंचों पर छा जाने वाले डॉक्टर कुंवर बेचैन साहब को। अनेक साहित्यिक कार्यक्रमों की प्रेरणा स्रोत अलका सिन्हा जी को प्रणाम करता हूँ, जिन्होंने अपनी बिटिया शाद्वल के साथ मिलकर ई कवि गोष्ठी का आयोजन किया था प्रारंभ में। वे निरंतर इस पटल के माध्यम से अनेक प्रकार के कार्यक्रम कर रही हैं। मैं उनको बहुत बहुत बधाइयाँ देता हूँ। नए साल की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और कहना चाहता हूँ कि हो के मायूस ना यूँ शाम से ढलती रहिए। जिंदगी भोर है सूरज से निकलती रहिए। एक ही ठावों पे ठहरेंगे तो थक जाएंगे, धीरे धीरे ही सही राह पे चलती रहिए। बहुत प्रसिद्ध गीत है मेरा, बहुत लोगों ने पसंद किया है और अनेक बार फरमाइशें उसकी की हैं। नदी और समुद्र दो प्रतीकों के माध्यम से मैंने जो गीत लिखा वो मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ। इसमें मैं नदी को मैंने एक प्रेमिका के रूप में माना है, एक बिलवर्ड है वो, और समुद्र जो है वो प्रेमी है, लवर है। उससे मिलने के लिए वो जाती है और उससे कुछ बात करती है। वो बात क्या करती है वो मैं अभी गीत में सुनाऊंगा। उससे पहले चार पंक्तियाँ निवेदित करता हूँ। जब ना सागर के घर गई नदियाँ, रास्ते में ही मर गई नदियाँ। तुम न उतरे जमीन पर छत से, पर्वतों से उतर गई नदियाँ। पर्वतों से उतर गई नदियाँ। किसी ने कहा कि नदी तुम तो बहुत मीठी हो और समुद्र तो बहुत खारा है, क्यों जा रही हो उसकी तरफ? तो मुझे लगा चार पंक्तियाँ मैं ये भी कहूँ।
कोई बात तो है उस खारेपन के अंदर भी। तब कहता हूँ, अपनी उलझन में ही अपनी मुश्किलों के हल मिले, अपनी उलझन में ही अपनी मुश्किलों के हल मिले, जैसे टेढ़ी मेढ़ी शाखों पर रसीले फल मिले, जैसे टेढ़ी मेढ़ी शाखों पर रसीले फल मिले। उसके खारेपन में भी कोई कशिश होगी जरूर, उसके खारेपन में भी कोई कशिश होगी जरूर, वरना क्यों सागर से यूं जा जा के गंगा जल मिले, वरना क्यों सागर से यूं जा जा के गंगा जल मिले। तो ये गंगा जल समुद्र से मिलता है, नदी पर्वत के शिखरों से उतरती है, जमीन से होते हुए समुद्र से मिलने चली जाती है, और वो कहती है, एक प्रेमिका की तरह से कहती है अपने प्रेमी से, नदी बोली समुंदर से मैं तेरे पास आई हूँ, नदी बोली समुंदर से मैं तेरे पास आई हूँ, मुझे भीगा मेरे शायर मैं तेरी ही रुबाई हूँ, नदी बोली समुंदर से मैं तेरे पास आई हूँ, मुझे भीगा मेरे शायर मैं तेरी ही रुबाई हूँ, नदी बोली समुंदर से। उससे पूछा, तुम पर्वत के शिखरों से उतर क्यों रही है? वो जवाब देती है, हम और आप सब लोग भी जानते हैं, जब व्यक्ति बहुत ऊंचाई पर चला जाता है तो बहुत अकेला होता चला जाता है। तब कहता हूँ, मुझे ऊंचाइयों का वो अकेलापन नहीं भाया, लहर होते हुए भी तो मेरा आंचल न लहराया, मुझे बांधे रही ठंडे बर्फ की रेशमी काया, मुझे बांधे रही ठंडे बर्फ की रेशमी काया, बड़ी मुश्किल से बन निर्झर उतर पाई मैं धरती पर, छुपा कर रख मुझे सागर पसीने की कमाई हूँ, नदी बोली समंदर से मैं तेरे पास आई हूँ, मुझे भीगा मेरे शायर मैं तेरी ही रुबाई हूँ, नदी बोली समंदर से। कितनी कठिनाइयों को झेलते हुए समुद्र से मिलने जाती है, कहती है, नदी बोली समंदर से मुझे पत्थर कभी उन घाटियों के प्यार ने रोका, कभी कलियों कभी फूलों भरे त्योहार ने रोका, मुझे कर्तव्य से ज्यादा किसी अधिकार ने रोका, मुझे कर्तव्य से ज्यादा किसी अधिकार ने रोका, मगर मैं रुक नहीं पाई मैं तेरे घर चली आई, मैं धड़कन हूँ मैं अंगड़ाई तेरे दिल में समाई हूँ, नदी बोली समुंदर से मैं तेरे पास आई हूँ, मुझे भीगा मेरे शायर मैं तेरी ही रुबाई हूँ, नदी बोली समुंदर से। अंतिम छंद प्रस्तुत कर रहा हूँ। इस अंतिम छंद के कारण से ही गीत बहुत पसंद किया जाता है। माँ सरस्वती ने मेरी झोली में इस छंद में अंतिम पंक्तियों में एक ऐसी उपमा डाल दी जिसके कारण से ये गीत पसंद इसलिए किया जाता है कि सब लोग कहते हैं कि ये जो उपमा आई है अंतिम पंक्ति में वो हमने इससे पहले नहीं सुनी। माँ का आशीर्वाद है, आप सबको भी अच्छा लगे तो मुझे बताइएगा। एक रूपक बनाया है, नदी बहती जा रही है, आसमान में चंद्रमा और तारे हैं, उनका प्रतिबिंब पड़ रहा है नदी में, तो मैंने नदी को एक दुल्हन के रूप में सजाने की कोशिश की है, नदी का मानवीकरण किया है। मुझे उम्मीद है आप सबको पसंद आएगा। नदी बोली समंदर से मैं तेरे पास आई हूँ, मुझे भीगा मेरे शायर मैं तेरी ही रुबाई हूँ, नदी बोली समंदर से।
पहन कर चांद की नथुनी, सितारों से भरा आंचल, पहन कर चांद की नथुनी, सितारों से भरा आंचल, नए जल की नई बूंदें, नए घुंघरू नई पायल, नया झूमर नई टिकुली, नई बिंदिया नया काजल, नया झूमर नई टिकुली, नई बिंदिया नया काजल, पहन आई मैं हर गहना कि तेरे साथ ही रहना, पहन आई मैं हर गहना कि तेरे साथ ही रहना, लहर की चूड़ियां पहना मैं पानी की कलाई हूँ, नदी बोली समंदर से मैं तेरे पास आई हूँ, मुझे भीगा मेरे शायर मैं तेरी ही रुबाई हूँ, नदी बोली समंदर से, नदी बोली समंदर से, नदी बोली समंदर से। क्या कहने क्या कहने। गीतों के इस सफर में हम आ पहुंचे हैं उस ओर जहां दिशाएं चांद और सूरज से हल्दी कुमकुम लेकर अभिषेक करने को उत्सुक खड़ी हैं। हम कामना करते हैं कि आने वाला वर्ष 2021 खुशियों में भी 21 निकले। और बात करते हैं अपने पिछले अंक की, यानी बाल दिवस विशेषांक की। मुझे खुशी है कि हमारा यह प्रयास आप सभी को भाया। वातायन यूके, विभा नारायण, पी राज द प्लेयर, सृजन गोरखपुरी, कमलेश कुमार दीवान, प्राची सिन्हा, मनोज बोध और राहुल सिंह ने इस अंक की भरपूर सराहना की है और लिखा है कि कुछ देर बच्चों के साथ बच्चा बन जाना आप सभी को बहुत भाया। आपकी नजर पेश है एक खत जिसे भेजा है श्री सीताराम प्रसाद जी ने। आप लिखते हैं, वाह, बचपन के इतने मोहक चित्र, मन इनमें खो जाने को आतुर है। सब की सब रचनाएं अपनी ओर खींचने की शक्ति लिए हुए। प्रस्तुति का आकर्षण तो हर एपिसोड की तरह सशक्त, पर बचपन की चुलबुली चहल से भरी हुई। साधुवाद। बहुत बहुत धन्यवाद आदरणीय। आपको बचपन की चुहलबाजी पसंद आई, यह बहुत सुखद है। सच कहें तो हमने अपने बच्चों को इतना एम्बिशियस बना दिया है कि वे बचपन की उन चुहलबाजियों से अछूते से रह गए हैं। बचपन जिंदगी का सबसे अनूठा एहसास है, इसका भान उन्हें भी होना ही चाहिए। हम आभारी हैं आपकी पीढ़ी के, जिनकी छत्र छाया में हमने लापरवाह बचपन का सुख उठाया है। बहुत बहुत आभार। मित्रों, नीले आकाश पर भोर की लाली दिखने लगी है। सुनहली आशाओं के रथ पर सवार सुबह का सूरज प्रभाती गा रहा है और एक तारा टिमटिमाता हुआ कह रहा है कि भोर का सपना सच होता है। तो सच हो आपके सभी सपने। इन्हीं कामनाओं के साथ नववर्ष अभिनंदन।